हेलो बच्चों, देखिए तो कितने सारे फॉर्म्स एनिमल हैं, इनके साथ खेलेंगे। तो चलिए यहाँ पे कुछ काम करते हैं हम भी। ये हम रखते हैं एक काऊ के लिए खाना। इस तरह उठा के सारी घास रख दीजिए और ये आ गई हमारी गाय उसे खाने। अभी से खिलाइए भी तो। बिल्कुल सही। अरे ये क्या, ये तो खाते खाते गंदी हो गई। तब हमें ओहो और इसे परेशान करते हैं। ये मक्खियाँ आ गई हैं तो ज़रा इन्हें मार के भगाइए तो। शो शो चली जाओ यहाँ से, शो शो चली जाओ। बिल्कुल सही, आपने सभी मक्खियों को मार दिया। अब हम इसे नहला के साफ़ करते हैं। तो सबसे पहले हमने लगा दिया है साबुन। अच्छे से नहलाइए इसे। उसके बाद हम इसको पानी से नहला देंगे। अच्छे से पाइप से पानी डालिए ताकि हमारी ये काऊ अच्छे से साफ़ हो जाए और फिर कोई और कीड़ा या मक्खी से ना परेशान करे। तो ये नहा ली। अभी से हम इस साफ कपड़े से पोंछ देते हैं। अरे वाह, देखिए तो हमारी काऊ तो कितनी चमचमाने लगी है। अब आती है दूध निकालने की बारी। तो आपकी काऊ ने आपको इतना सारा दूध दे दिया और वो चली गई अब अपने घर। और हम भी चले इस दूध को सेल करने। तो इस दूध को अब इन बॉटलों में भर दीजिए। अभी दूसरी बॉटल, अब एक और बॉटल। तो चलिए मार्केट में चल के इसे सेल करते हैं। मज़ा आया ना बच्चों? अब किसी और एनिमल के साथ खेलते हैं। अब हम चूज़ करते हैं ये मुर्गियाँ, हैंस। पर इन्हें पहले अपना पसंदीदा खाना खाना है। तो ये वाइट वाली क्या खाएगी? ये गाजर। इस ब्राउन को खाना है ये ग्रीन वेजिटेबल। ये ब्लू को ये बीज खाना है और ये खाएगी मक्के का दाना। अब फिर से करिए, ये बीज खाएगी, ये गाजर खाएगी, इसे इसको खाना है ये हरी पत्ती और इसे खाना है ये मक्के का दाना। बिल्कुल सही। अरे अब क्या है, अब इन्हें ये कीड़े भी खाना है तो इन कीड़े पकड़ने में उनकी मदद कीजिए। फिर एक और कीड़ा आ गया, पकड़िए उसे। फिर से पकड़िए। एक और कीड़ा आ गया है। तो अब हमारी मुर्गियों का पेट तो भर गया। अब उन्हें उनके घर में भेज दीजिए। ये गई सब अपने अपने घर में। और अब आती है अंडे देने की बारी, जिसको हमें टोकरी में इकट्ठा करना है। ये गिरा। अरे ये क्या, वो हमने पकड़ा नहीं और वो फूट गया अंडा। सब अंडे संभाल के पकड़िए वरना फूट जाएंगे। तो यहाँ पे हमने सारे अंडे को कलेक्ट कर लिया है। अब चलिए इन्हें भी मार्केट में सेल कर देते हैं। बहुत खूब बच्चों।